हेलो गाइस, मेरा नाम है विश्वजीत। आप देखते हैं मोबाइल इन्फॉर्मेशन चैनल माय फ्रेंड। MIUI 10 ग्लोबल स्टेबल अपडेट के बारे में बात करने वाला हूँ। इस अपडेट में ऑडियो अपडेट जानते हैं आएगा, बट कौन सा डिवाइस में आएगा इस वीडियो को देखते रहिए, मैं सब क्लियर कर दूंगा। कौन सा डिवाइस में आएगा तो मैं बोलता हूँ, देख सकते हैं MI Mix 2, MI Max 2 और MI Max, MI Note 3, MI Note 3, MI A1, Mi Max 2 Mi Max 2, Mi 6 में आएगा और Mi FC 5C, MI S5 Plus, MI 5X, MI Note 2 और MI 5 और भी है MI Note 4, MI Redmi Note 5, Redmi 5, Redmi Note 5 Pro और Redmi 5A। इस डिवाइस में ऑडियो अपडेट आएगा। कंफर्म नहीं है कब आएगा, कितने साल आएगा और आ जाएगा, कंफर्मेशन नहीं है। सो वीडियो आज के लिए इतना ही। थैंक यू फॉर वाचिंग दिस वीडियो एंड लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल आइकन को प्रेस करना। सो गुड नाइट।